ये वाला है ना हिप, हाई वाला। नीचे वाला है। देखो इस पोजीशन में जब आप करवट ले रहे हो, इधर इधर पेन हो रहा, महसूस हो रहा, और इधर इधर तो है नहीं, ठीक है ना। और इस कमर में इधर है, इधर भी महसूस होता। ये है ना, ये वाला इधर ये वाला है। हाँ यहाँ से सर आता है पूरा उठ के। अच्छा अच्छा, मतलब बैग में महसूस नहीं होता, नहीं होता। कमर में नहीं होता भाई, ये इधर इधर महसूस नहीं होता। सर, होता नहीं सर, कमर में यहाँ से होता है पूरा, ये आता अच्छा है। महसूस होता है ना, होता है सर। बस। तो इससे पता लगता है कि कंप्रेशन है, ठीक है ना।